अभी दिखाया तुझे मैंने सफर करने जितने में हमारे मसले के लिए खत्म हो जाएंगे। इकट्ठे करो, इकट्ठे। रेडी 1 2 1 2 1 2 1 2। असल में इसे चक्कर अच्छा ये जी असल सैफी साहब वापस आ चुके हैं। अंदर जाना पड़ेगा यार। चलो यार, चप्पू चलाओ। और ये बहुत घटना टिप आ रहा है, जरा ध्यान से। ये डीप है एकदम हुआ है। रमेश देख लो, कुछ नहीं हुआ, अचानक से देख रहा था, अंदर से देख रहा है। हाँ, आप देखा करो ना, आप देखते हैं फिर मजा कैसे आएगा। क्या पूछ रहा हो? क्या करते हो यार? वो शाजे चलो बस पहली सही टिप आ भाई, है मजा आया। पानी फेंकने, बाबा पानी फेंके? पानी फेंके? नहीं अभी
ये वन उधर पानी फेंको फॉरवर्ड डिक्की जोर लगा फॉरवर्ड डिक्की चल फॉरवर्ड अच्छा मैं आगे देख आगे लेकिन नहीं मार कोई फायदा नहीं है पीछे तो देखो क्या कर रहा है Fish. We are going to win this, brother! Come on, look! Ram is having fun! ये उस साइड से गया था मैं बैठ रहा हूँ ठीक है इधर ठीक है आपको नजर कुछ नहीं आ रहा चले रे चले चले तेरा कैमरा चल रहा है प्रो लेवल पे डायरेक्शन चेंज करता तुमने नोट किया बंदा हमारा
wasn't there. Okay, back. ये मरेंगे हमारे हाथ What's looking at us, man? We're stopping here. Yeah, we are stopping here. Let's go, my friend, let's go, everybody. Forward. ये हेलमेट किसका है यार? Hi Joe, what's up? Forward. चलो यार रेस चलो जीत गए टेंशन नहीं लो Ramesh, everybody is not Chinese. करेगा नहीं करेगा नीहा के बच्चे ये चाइनीज को बोलते हैं चाइनीज कहाँ से आ गए नीहा स्कूल में बोलते हैं और क्या Let me do it. और यार मैंने सीख लिया नहीं यार ये कोई मछली नहीं और कोई नहीं यार एक हाथ से मुझे ग्रुप पूरा तेरी जाग उठा है सारा वतन साथियों मुजाहिदों अच्छा जी वो जे इकट्ठे करो इकट्ठे यार वो गाना हो जाए यार वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी टाइम हो रहा है पे यार आराम से ये किसने कहा किधर है ओए प्रॉपर बीवी लगी है क्या वो देख गुड यार वो कितनी देर आ गई है चलो भाई ओके स्टॉप हाय गुरु थैंक यू भाई एक्सटेंडेड यहाँ पे डुबकी भी नहीं मारी यार चले डुबकी मार गाड़ी इधर ही मार Okay, my friend, in the boat, okay? Okay. आगे मेरा बेटा Okay, my friend, pedaling in the boat. आप जाओ आगे जाओ Okay, stop. My friend. रामेश साहब आगे जाओ Okay. बोलिए One. Let him come. Only me and you on this side. Okay, 1, 2, 3. Yay! Row, ये बस ये भी अच्छा किया कोई मसल छोड़ना नहीं है मतलब और जोर लगाओ सारा वेट मेरे पे